ढीला रखेंगे, एकदम ढीला रखेंगे। गहरा सांस लेंगे, छोड़िए, उधर घूम जाइए। इसको पकड़िए, बॉडी लूज रखिए, गहरा सांस लीजिए, छोड़िए, गहरा सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए, सांस लीजिए, छोड़िए। बॉडी लूज रखेंगे, बॉडी लूज रखेंगे, गहरा सांस लीजिए, छोड़िए, अरे बाबा, सांस लीजिए, छोड़िए। क्या कहेंगे हम लोग के ट्रीटमेंट के बारे में? बहुत अच्छा है, बहुत लगभग 10 साल से पेन था, लोअर बैक पेन का, और अभी बीच में बहुत बढ़ा हुआ था, लेकिन ये दूसरा बार है और बहुत ही रिलीफ। फर्स्ट टाइम में बहुत रिलीफ मिला, सेकंड टाइम में और ज़्यादा रिलीफ मिला।